इनमें से एक गाड़ी को चोर चुरा कर भाग रहा है। आओ देखते हैं आज उनकी गाड़ी का कचुम्बर बनेगा। मुझे तो लगता है वो चोर इस गाड़ी में है, लेकिन उससे पहले मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। साथ ही जाते जाते कमेंट में सरस्वती मां लिख दो। तोड़ देखो, इसका कचुम्बर ही बन गया।